मधुबनी जिले के बेनीपट्टी अनुमंडल प्रक्षेत्र में बेलगाम चोरों के कारण लोग दहशत में हैं। बेलगाम चोरों ने एक बार फिर बेनीपट्टी के सारघाट थाना के पहिपुरा गांव में भीषण चोरी की घटना को अंजाम देते हुए लाखों रुपए के जेवरात और नकदी पर हाथ साफ किया है। चोरों ने भरत ठाकुर के घर के छत से नीचे उतरकर कमरों में रखा पेटी बक्सा के तालों को तोड़कर उसमें रखे कीमती स्वर्णाभूषण, चांदी के आभूषण और 15 से 20 हजार नगद गायब किया है। पीड़ित गृहस्वामी भरत ठाकुर गुवाहाटी में रहते हैं, जबकि घर पर पत्नी चंद्रकला देवी अपने 2 छोटे बच्चों के साथ रहती है। पीड़िता ने बताया कि रात में भोजन कर सभी सोने चले गए। सुबह में नींद खुली तो कमरों का दरवाजा खुला था और ताले टूटे हुए थे, जिसके बाद से चोरी की आशंका बन गई। इसकी सूचना सारघाट थाना पुलिस को दी गई। उधर सूचना मिलते ही सारघाट थाना के एसएचओ अभिजीत कुमार दलवल के साथ मौके पर पहुंचकर मामले की प्रारंभिक जांच की। एसएचओ ने बताया कि महिला के आवेदन पर एफआईआर दर्ज कर मामले की अनुसंधान शुरू कर दी गई है। जल्द ही मामले का उद्भेदन कर लिया जाएगा। आपको बता दें कि हालिया दिनों में चोरी की घटना काफ़ी तेजी से बढ़ी है। गत सप्ताह जहां बेनीपट्टी के गैबीपुर गांव के सुजय कुमार साफी के घर अज्ञात चोरों ने करीब 1 करोड़ की चोरी की घटना को अंजाम दिया, जबकि पिछले माह में बिरौली में बड़ी चोरी की घटना हुई थी। पुलिस अब तक एक भी मामले का खुलासा नहीं कर सकी है। अब देखना होगा कि पहिपुरा में हुए चोरी की घटना का पुलिस कब तक उद्भेदन कर पाती है। उठलियै कि नहि, तऽ हम देखलियै ओहि कता दर्जा छलै खुजल, दर्जा खुजल छलै, तऽ एकरा हल्ला करै छै, गाड़ी उड़ी देलियै, ताहिपर भगा छलै, कहलकै बुढ़िया सनकल छै से गाड़ी उड़ी। इएह बात है। तब ई सब उठलियै तऽ ओहि दऽ कऽ छड़पि कऽ उठलियै। हमर पोती तऽ एलियै तऽ देखलकै गेट खुजल सब, तब जा कऽ ई हमरा गेलियै कहऽ फेनो से दाइ गे एनहिया। तऽ हम कहलियै की भेल हुआ, तऽ एनहिया ने देखी ने कनि। तऽ अयली तऽ देखै छी सभटा ई फेंक फाकि देने, सब लऽ गेल बेर बीच कऽ। रातिमे हमसभ 4 बजे भोरे नींद टूटल। 4 बजे भोरे नींद टूटल, देखै छी गेट खोलली, कहली बाथरूम जायब, तऽ गेट खोलऽ लागी कैली तऽ गेट भीतरसँ बड़ासँ लगा देने, बड़ासँ लगा देने। तऽ फेर बुढ़िया हल्ला केलकै, तऽ हमर बेटी खिड़की दऽ कऽ गेली आ खुदि कऽ बहरा गेली तऽ देखिए सब गेट खुजल। तऽ इहो गेट लगेने छलै, इहो गेट लगेने छलै, घरके गेट सब सब छलै लगा छिटकिली खाली मारि मारि देने छलै, ताला नहि मारने छलै। आ कोन दऽ कऽ हमरा बुझाइ ई एल्बेस्टरे पर दऽ कऽ ई आदमी एलै होइत। तऽ एल्बेस्टर पर एलै तऽ एल्बेस्टर पर से नीचा नहि एलै होइत, आ नीचा ने एहि घरके किल्ली मारि देलकै, एहि घरके किल्ली मारि देलकै। आ तब ई सब आराम से बक्सा जते छलै ने, दू भरिके 1.5 भरि सोना जते छलै, सोना छलै 1.5 भरि हिसाबसँ सोना हमरा छलै, ऊपरका बक्सामे धयल छलै। पायल छलै, हौसली छलै, नाकमे छलै, कानमे छलै, सबटा हम ऊपरे बक्सामे छली धऽ देने सबटा। जते 15-20 हजार रुपैआ छलै, बाप एहि दिन रहै भेजनही रहै 20 हजार रुपैआ, ताहिमे 200 रुपैआ हम काल्हि बाजार केलियै। आ कहली कर्जावलाके बेटीके बियाह के कर्जा बर्जा चल कर, हम कहली कि भेज ताले, जे पैसा है से भेज ताले, दऽ देबी कर्जावलाके। ताले तऽ ओ एक आ काल्हि आइए कहै छलियै दिए जेबै, ताले तऽ ओ पैसा पा 2 बजे रातिमे, 12 बजे रातिमे हम जगले छली। 12 बजे तोरी मोबाइल देखलियै, 12 बजे तोरी जगले छलियै, 1-2 बजेके बीच नहि काम केलकै।